तो लीड लगा ली है, अब चलते हैं और देखते हैं गाड़ी। पता है ऐसे तो सही चलती है गाड़ी बिल्कुल, जैसे मैं खींच रहा हूँ ना। तो क्या हो रहा है, रेस ज़्यादा चल रही है और गाड़ी की स्पीड कम हो रही, कम भाग रही है, मतलब पिकअप कम ले रही है। तो मैं खींच दूँगा पूरी रेस, ये देखो रेस खींची हुई है, बट रेस थोड़ी ज़्यादा घूमती है, समझे कि इंजन स्पीड ले रहा है, इंजन पावर अपनी ले रहा है, बट क्लच प्लेट उसको पूरी तरह से गाड़ी पे नहीं भेज रही है व्हील्स तक। तो हम ऐसे ही अब देखते हैं, चलेंगे अपने एक यामाहा सर्विस सेंटर शोरूम है, वहाँ पे चलेंगे और वहाँ पे बात करेंगे और फिर देखते हैं क्या होगा। तो अभी वैसे भगने पे तो सही भगती है गाड़ी, ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन क्या हो रहा है, जैसे ही मैं थोड़ी ज़्यादा थ्रोटल कर रहा हूँ तो वो गाड़ी हो जा रही है। ओए होए, ये अरे मामा लोग। तो अभी हम यहाँ से लेंगे राइट, ये हो गया अपना क्राउन प्लाज़ा, सॉरी लेफ़्ट लेंगे। यहाँ से हम जाएंगे अपनी डेस्टिनेशन की तरफ। पहले मैं सोच रहा था यहाँ पे एक जगह और है, वहाँ से करा लूँ, बट लगा कि नहीं, यामाहा सर्विस सेंटर से ही करानी है। ओए होए, ये क्या हो रहा है, इतना सब कुछ। किस चीज़ का प्रोग्राम चल रहा है ये पता नहीं है, बट जो भी है कुछ चल रहा है यहाँ पे। बहुत सारे गाड़ियाँ आई, कितनी गाड़ियाँ खड़ी है, कितनी गाड़ियाँ खड़ी है, कितनी सारी। पीछे भी मुझे पुलिस दिखी थी वहाँ पे, बट वहाँ से इतना पता नहीं लगा मुझे कि क्या सीन होगा। मुझे लगा दो चार पुलिसें खड़ी रहती है, बट अभी जाके देखा तो बड़ा बुरा हाल था। अच्छा, आगे भी पुलिसें खड़ी हुई है काफ़ी सारी। देखते हैं, कोशिश करते हैं, किसी से पूछते हैं, कोई बताएगा तो। ये देखो यहाँ पर भी पुलिस कितनी खड़ी हुई है, इंस्ट्रक्शंस दिए जा रहे हैं इनको ना। तो हम चलते हैं। ओए होए होए होए, कितनी सारी पुलिस है। यहाँ से रास्ता बंद है, हमें जाना पड़ेगा इधर बात करके। बहुत पुलिस है, बहुत पुलिस। ये किस लिए है मुझे पता नहीं, पूछना पड़ेगा। इतनी सारी पुलिस। यहाँ से तो मुझे लगता है पॉसिबल ही नहीं है जाने के लिए। बाप रे, इतनी सारी पुलिस किस लिए है मुझे तो पता ही नहीं। देखो वहाँ पर भी इतनी सारी पुलिस है, तो पता नहीं क्यों हो रहा है ये, बट अपने को आगे चलते हैं। देखो आर्मी पुलिस इतने सारे लोग हैं, पता नहीं मुझे क्यों है इतने सारे लोग, बट बहुत सारे लोग हैं। लेडीज़ में भी है पुलिस, जेंट्स में भी है। भाई साहब बहुत सारी पुलिस है। अच्छा, हमने रेड लाइट क्रॉस कर दिया, बट ये पूछते हैं किसी से। बट ये यहाँ तक ही लगा हुआ है शायद, आई थिंक। देखते हैं बाकी आगे और कहाँ तक जा रहा है। तो हम शॉप के पास चलते हैं, फिर आपसे बातें करते हैं, राइट। तो हमारी गाड़ी लग चुकी है स्टैंड पे, और भाई से बात हो गई है। भाई के सजेशन से हम इसमें कुछ काम करा रहे हैं। अभी मैं शॉप का एड्रेस वगैरह सब दूंगा कि हम कहाँ पे आए हुए हैं। यामा के ऑथराइज आपको पार्ट्स मिलेंगे, आप देख सकते हो सारे यामा के हैं, और सारा अभी हम करेंगे। मेरी गाड़ी वो रही है, वो लग रही है अभी वहाँ पे।
तो अभी इसमें हम सिर्फ क्लच का काम करा रहे हैं और कॉर्न सेट, इंजन के यहाँ पे कॉर्न सेट होता है तो वो थोड़ा हिला हुआ है, उसको सही कराएंगे। और अभी जैसे जैसे खुलेगी वो काम करेंगे, भाई ये अपने खोलेंगे गाड़ी को। अभी हम दुकान के अंदर खड़े हैं तो ऊपर से ऐसा व्यू दिख रहा है। बाकी मैं इसको अभी ठीक करूँगा, ठीक है, और मैं आपको बताऊँगा फिर कैसे है क्या है। तो भाई से बात हुई थी, कुछ बात करने के बाद इन्होंने कहा कि करा लेते हैं, क्लच का काम हमें अभी स्टार्ट होगा तो वहाँ पे मिलते हैं, ठीक है। तो अपनी गाड़ी का काम अभी स्टार्ट होगा, इसमें कौन सेट चेंज होगा। यहाँ पे एक कौन सेट होता है इधर और इधर, ये नीचे का होता है सिस्टम, ये चेंज होगा पूरा। और इंजन की हालत देख रहे हो क्या हो रहा है, क्या जम रहा है इसके अंदर। इसका क्लच का काम होगा, अभी क्लच खुलेगा इसका, और शायद मैं आगे के ब्रेक शू भी चेंज करवा दूँ, ब्रेक शू लगेंगे। तो अभी वो भाई काम करेगा मेरी गाड़ी में, वो देखो वो खड़ा है इधर ही देख रहा है। तो अभी इसका काम होगा, अभी आके काम करेगा वो यहाँ पे, ठीक है। अभी देखते हैं, स्टार्ट करेंगे। अच्छा वो नहीं भाई, दूसरा भाई काम कर रहा है बस, ठीक है। ये भाई काम करेगा इस गाड़ी में। तो अभी क्लच खोलेंगे इसका और उसके बाद फिर बाकी का मैं थोड़ा खुलना स्टार्ट हो, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैं नहीं दिखा रहा है आप, कल में तो केस कर दो तुम। ना तो कुछ नहीं। तो हमारा भाई है ना, वीडियो में डर रहे हैं। अभी हम गाड़ी का अपना क्लच का काम स्टार्ट हो रहा है, तो ये चैम्बर ओपन हो रहा है इसका। तो अभी देखेंगे इसमें ना, चेक करेंगे कि थोड़ा ऑयल लग रहा है कि खा रही है गाड़ी, तो चेक करेंगे कि कितना ऑयल निकला है इसका। सारा ऑयल निकाल के, कटोरी बिल्कुल खाली है, इसमें ऑयल निकालेंगे। और अभी वैसे क्लच का काम होगा इसका, तो स्टेप बाय स्टेप काम होगा सारा, फिर देखते हैं। क्लच खोलेंगे तो उसकी हालत दिखाएंगे कि क्या निकलती है, क्योंकि जैसे मैंने बताया था वीडियो में, थोड़ी भगने में पिकअप कम ले रही है गाड़ी, तो क्लच हब की प्रॉब्लम हो सकती है। भाई ने सारे नट निकाल दिए हैं खोल के। ये पूरा निकाल दिया ऑयल, सारा ऑयल निकाल दिया। हालत तो काफ़ी ख़राब ही लगी। ऑयल देखो कितना गंदा निकला है, कितना गंदा ऑयल निकला। तो अभी देखेंगे इसमें क्लच का काम होगा, ये सारा चेंज होगा। ये देखो कितना काला ऑयल होके निकला है, ऑयल काफ़ी ख़राब हो चुका है। अभी इसको चेंज करेंगे। अभी भाई सारे इनको खोलेगा, सारे चारों नट खोल के इसको बाहर निकालेंगे आपको, फिर देखते हैं। भाई की गन मशीन तैयार है, खोलोगे तुम इसको? अभी हमने टूल अच्छे यूज़ किए हैं। ये भाई भी लग गए हैं दूसरे काम में। ये कौन सेट का हो रहा है ना यहाँ पे? यहाँ पे अभी कौन सेट का काम होगा, जो मैंने अभी बताया था आपको। तो ये भाई लगे हैं ऊपर कौन सेट में, और दूसरे भाई नीचे लगे हैं क्लच प्लेट में। 2 मिनट लगे खोलने में, हवा नहीं आवा। अच्छा, तो अभी इसमें प्रेशर में ना हवा नहीं है, इसमें थोड़ा नट हवा के प्रेशर से ही घूमती है ना, तो वो खोलने के लिए थोड़ा प्रेशर ज़्यादा चाहिए। तो अभी चलाया है पंप, उसमें 2 मिनट लगेंगे। तो जब तक ये भाई ऊपर कौन सेट का काम करें, इनको खोलने देते हैं, फिर इसकी वीडियो करते हैं, ठीक है। अभी हमने इसका हेड खोल दिया है, अभी ये भी निकलेगा पूरा। ये सारा लाइट वगैरह सब हटेगी। तो ये ना वायरिंग इसकी देख लेना, इसमें शायद नीचे से यहाँ पे ना प्लग है इसका जॉइंट वाला, तो वो हटा लेना, उसके बाद ही होगा। यहाँ पे नीचे लग रहा होगा प्लग शायद, है ना, पीछे लगा रखा है। ये मैंने ही फिट करी थी लाइटें, मैंने ही की थी खुद, ये अमेज़ोन से मंगा के। तो ये डबल वो है ना, येलो एंड वाइट, वो वाली है ये। ध्यान रखना इसके पेच खो ना जाए, ये तो मिलते नहीं है फिर। हाँ, तो इसमें हाँ ये प्लग है, इस तरह से निकाल के अलग हो जाएगी। हाँ ये घूमेगा।
तो इसको खोल के अलग कर रहा है भाई। ये हो गई अलग। लाइटें रख देंगे साइड में, क्योंकि इनका काम नहीं है, इनका काम होगा बाद में, क्योंकि कोन सेट खुलने के लिए सारा सामान खुलेगा। टायर भी हटेगा इसमें से और पूरे शॉकर वगैरह सब अलग हो जाएंगे, फिर ये काम होगा और बढ़िया से काम होगा। यामाहा का जेन्युइन पार्ट डलेगा, मैं आपको दिखाऊंगा वो भी क्या क्या डल रहा है। थोड़ा और आगे प्रोसेस पहुंच जाए फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये सारा खुल रहा है, ये भी खुलेगा, सब खुलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे शायद खुल रही है, आगे प्रेशर बन गया ऐसा, गाड़ी खुलना चालू हो गई है। क्लच प्लेट देखेंगे इसमें क्या निकलता है। कौन सा पतला वाला पेचकस दे दो। इसमें एक लॉक होता है, उसको ये थोड़ा सा सीधा करके फिर उसको करेंगे। वो नट के लिए लॉक होता है ताकि नट घूमे ना। तो उसको ये थोड़ा सा करके आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देखो, ये लॉक है, इसको थोड़ा सीधा करेंगे, ये नट को रोक के रखता है जिससे कि घूमे ना, नट ना घूमे। हब कटा हुआ है इसका, क्या है ना, काफ़ी कटा हुआ है। प्रेशर नहीं आ रहा। अच्छा खुल गया, अब खुल गया, भाई ने खोल तो दिया है। ये इसकी एक्सेल है ना, भाई ने खोल दिया है। सारा सब कुछ निकाल के ले रखा है। तो अभी क्लच प्लेट है, ये क्लच प्लेट ख़राब हो चुकी है। नहीं भाई, दिख रहा है। हाँ ये ना जल जाती है। अच्छा, ये जल चुकी है क्लच प्लेट। जो नहीं आएगी वो भी मैं दिखाऊंगा आपको कि किस तरह से है। इस तरह से क्लच प्लेट और ये प्रेशर प्लेट है पूरी। ये देखो इसमें लाइंस कितनी आ गई है। तो ये हब सेंटर क्लच वगैरह सब चेंज होगा और देखते हैं इसमें क्या आगे प्रोसेस रहता है, फिर आपको मैं दिखाता हूँ। तो अभी खुल रहा है, डिस्पैड भी चेक कर लेते हैं। डिस्पैड भी अभी है काफ़ी, ठीक है। पिछली बार ऐसा लग रहा था कि डिस्पैड ख़त्म हो रखे हैं, लेकिन डिस्पैड काफ़ी है। तो अभी ये काफ़ी कुछ खुल चुका है, अब आगे देखते हैं और क्या खुलेगा। अभी हमारा हब सेंटर गया है खराद पे, तो वो खराद पे कुछ उसमें काम आने गया है, बाकी काम हो रहा है यहाँ पे। देखो कैसी लग रही है गाड़ी पूरी चल के। तो टायर भाई ने वहाँ टांग दिया पीछे से। देखते हैं आगे, अभी खराद से जब वो आएगा फिर मैं आपको फिटिंग पूरी दिखाऊंगा इसमें क्या होगा। तो मेरे लिए भाई ने एक ये हब सेंटर निकाला है, यामाहा का जेन्युइन है। अब इसमें देखते हैं दोनों में फ़र्क क्या आ रहा है। तो ये भी हाँ, ये थोड़ा सा लग रहा था कटा हुआ, बट ये है नहीं उतना, ये ठीक ही लग रहा है। अब सेंटर सही है, ऑलमोस्ट बराबर लग रहा है, चल जाएगा। क्योंकि यहाँ पे ग्रिप बन जाती है, कट बन जाती है, डेप्थ आ जाती है थोड़ी सी, बट वो है नहीं। क्लच प्लेट दिखाइयो। और ये भी ठीक है, ये हमारे डालने के लिए निकाला था, बट भाई कह रहे हैं कि ये अभी चलेगा। तो भाई का देखो काम ही यही है, जेन्युइन चीज़ बताते हैं। अगर उन्हें लगता है कि खर्चा करना है तो करना चाहिए, अदरवाइज़ वो मना कर देते हैं। भाई ठीक लग रहा है ना ये तो? हाँ, तो अभी भाई से ठीक से बात करेंगे, पहले अपना बिल बनने दो, उसके बाद काम वाम होने दो, उसके बाद भाई से बिल्कुल बात करेंगे। और ये भाई ने निकाला था हमारी गाड़ी में डालने के लिए, बट उन्होंने कहा कि जो आपका है वो ठीक है। ये मेरी गाड़ी में निकला था, बट ऑयल की वजह से कलर ऐसा हो रखा है। ये अभी ठीक है, बोल रहे हैं कि ठीक है। तो देखते हैं फिर उसके लिए क्या होगा। तो हमारा कौन सेट भी पूरी गाड़ी आगे से इन्होंने उजाड़ बना दी है, उजाड़।
और अभी ये खुल रहा है कौन सेट, और कौन सेट भी पूरा कटा हुआ है इसका, क्योंकि मैं जब मैं चलाता था तो ब्रेक मारते ही पता लगता था मुझे। तो अभी खोल रहे हैं उसको, देख रहे हैं कि कितना कटा हुआ निकल रहा है। तो देखो कट गया है ना ये भी, कौन सेट पूरा निकलेगा। नीचे भी होता है इसमें, देखो नीचे भी वहाँ पे बेयरिंग होता है, पूरा सेट सारा वो चेंज होगा, ऊपर भी सारा चेंज होगा। तो इसका सेट है, इसका भी मैं दिखाऊंगा कि कैसे हो रहा है। तो हमारा ये कौन सेट आ गया है, कैब्रियल कंपनी का कौन सेट है। तो भी देखते हैं यहाँ कौन सेट डलेगा ये इसमें। तो भाई ये पुराना जो बेयरिंग है उसको निकाल रहे हैं, देखो ये फंस जाता है पूरी तरह। इसमें से भी एक पार्ट ऐसा है जो फंसेगा उसमें। कौन सेट हम यहाँ पर रख देते हैं, भाई इसको लगाएंगे तो देखते हैं। तो अभी देखो 4 पीस का कौन सेट होता है, एक तो ऊपर डल गया नीचे डल गया, बाकी बीच का दो हिस्सा जो है, हाँ बाकी बीच का ये डलेगा। ये और ये देखो ये वो गोलियाँ हैं, ये फिट आती है इसके अंदर ना कपलिंग में। तो अभी इन्होंने भाई ने ग्रीस लगा दिया है बहुत सारा, अभी नीचे भी यही काम हो रहा है। डल गया, ये डलने वाला है अभी। हाँ भाई अच्छे से ग्रीस लगा रहा है बढ़िया से। तो हमारा कौन सेट लग गया है, भाई अभी उसको सेट कर रहा है। हाँ भी कैसे लिखा होगा, देखो सेटिंग पे लगा है, ये पूरा पैक हो चुका है। अभी हेडलाइट वगैरह होगी, सही से कसा जाएगा ये सारा। अभी क्लच का काम अभी रुका हुआ है, क्योंकि अभी उसका बहुत सारा सामान अभी बाकी है। तो देखते हैं वो आता है जब हम स्टार्ट करेंगे। तो हमारी गाड़ी का कौन सेट तैयार हो चुका है, लग चुका है इसके अंदर, और लगभग अभी गाड़ी का फ्रंट चीज़ पैक हो रही है। भाई अभी लाइटें फिट कर रहा है हमारी, जो उन्होंने खोली थी। यहाँ पे ये लाइटें पड़ी हुई है। वो देखो टायर कहाँ टाका हुआ है इसमें। होने दो उसको पैक, फिर मैं आपको बताता जाता हूँ। वो करते हैं बड़ा ना, तो भाई साहब अपने यहाँ पे इसमें एक्सीलेटर की वायर भी ख़राब हो गई थी, तो वो भी अभी हम चेंज कर रहे हैं। एक्सीलेटर की वायर डलती है वो डाल रहे हैं। ये एक ये पड़ी हुई है, और मिल रही है हमारी रबड़ है, अभी ला के रखी यहाँ पे। तो ये खोल के पूरी अभी चेंज होगी ये वायरिंग। भाई इसको खोलने की कोशिश कर रहा है, धीरे धीरे करके ना गाड़ी में काम बढ़ ही गया है। लेकिन आज संडे का टाइम है, आज का ही दिन है, बस जो होना है आज ही होना है, फिर टाइम नहीं मिलता। अभी टाइम हो गया है 1:30 बज गया है, और अभी देखते हैं। बस ऑलमोस्ट कंप्लीट है। क्लच हमारा पैक हो गया है, कौन सेट डल गया है, बस ये और रह गया है, इसको डलवा के हम निकलते हैं। तो अभी भाई ने इसको खोल दिया है, ये हमारी रबड़ है। पेचकस लेके आ रही है। क्या हुआ ना गए? तो अभी ये लगवाते हैं हम।
फिर फिटिंग करते हैं इसको और चलते हैं यहाँ से। ऑलमोस्ट बस का काम सारा हो गया, बस यही रह गया। तो बाइक हमारी तैयार हो गई है, बाइक अब हमारी तैयार हो गई है, बस लास्ट चेन टाइट हो रही है। उसके बाद भाई जाएगा ट्राई पे। गाड़ी जा रही है भाई ट्राई पे। यार वीडियो एक लाइक हो जाएगा हमारी, उसमें हम भी करेंगे भाई। मेरा पैसे यहाँ मैं बता कहाँ करूँ, वो आएंगे फिर। हाँ भाई आ गया है, हो गई बढ़िया। कुछ आ रही है प्रॉब्लम? कौन सेट सही हो गया? चलो भाई गाड़ी तैयार हो चुकी है। पिकअप भी इधर से ये रहा, यहाँ टच हो रहा है। ये टेढ़ा बैठा है शायद। तो हम जो काम करा रहे हैं सारा, ये कृष्णा ऑटो है, यहाँ पे हम काम करा रहे हैं। ठीक है अभी गाड़ी जा रही है भाई ट्राई पे दोबारा से। भाई जाके चेक कर रहा है अभी, तो आवाज़ ही चेंज हो गई गाड़ी की, इसलिए भाई गाड़ी सही, सब कुछ सही हो गया बढ़िया। तो आवाज़ ही चेंज हो गई इसकी, आ ही नहीं रही ऐसे तो आवाज़। ये क्या आवाज़ आई खटाक से? चेन की?